तो नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल इजी स्टडी फार्मेसी में। साथियों, आज हम आपके बीच बात करेंगे क्लैरिबिट 250 डीएस ओरल सस्पेंशन। साथियों, ये बच्चों में इस्तेमाल करने वाला सिरप है, कॉम्बी पैक है, फ्रूट बेस इसका फ्लेवर है, एंटीबायोटिक है। साथियों इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे डिस्क्रिप्शन कि क्लैरिबिट 250 mg डीएस ओरल सस्पेंशन है क्या। साथ ही साथ इसके बेस्ट कंपोजिशन के बारे में जानेंगे, यूजेस बेनिफिट की बात करेंगे, साइड इफेक्ट एंड हाउ टू वर्क। साथ ही साथ डोजेस की बात करेंगे, एमआरपी की बात करेंगे। साथियों, क्लैरिबिट 250 mg ओरल सस्पेंशन एक एंटीबायोटिक है यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ वेरियस टाइप ऑफ इन्फेक्शन एंड इट इज इफेक्टिव मोस्ट इन्फेक्शन ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। कहने का मतलब है बैक्टीरियल इन्फेक्शन किसी तरह का है छोटे बच्चों में, और बड़ों के लिए इसका टैबलेट आता है। लेकिन अभी जो हम रिव्यू कर रहे हैं साथियों, वो सिरप का कर रहे हैं। साथियों, रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, जैसे छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम बुखार हो जाता है तो सपोर्टिव मेडिसिन में कोई एंटीबायोटिक देते हैं, उसमें सबसे बेटर एंटीबायोटिक है। या ईयर इन्फेक्शन हो जाता है, नोज इन्फेक्शन होता है, थ्रोट गले में इन्फेक्शन हो जाता है, और लंग इन्फेक्शन हो जाता है कि जैसे निमोनिया हो जाती है, सीओपीडी का केस है, या स्किन में विकार हो जाता है, या रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, या वो फीवर आता है। और आजकल जो है डेंगू चला हुआ है, तो डेंगू के जो फीवर है उसमें जो है क्लैरिबिट बहुत अच्छा रिस्पांस कर रहा है। साथियों इफेक्टिव अगेंस्ट बैक्टीरिया, जैसे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है उसमें बहुत अच्छा इफेक्टिव है। और स्पेशली एक बैक्टीरिया होता है पाइलोरिक। पाइलोरिक जो बैक्टीरिया वो होता है उसमें जैसे पेप्टिक अल्सर हो जाता है तो उसमें बहुत अच्छा रिस्पांस करता है। सर्दी जुकाम है, खांसी आ रही है, बुखार है, बच्चे को बुखार उसको छोड़ नहीं रहा है, कईयों एंटीबायोटिक इस्तेमाल कर चुके हैं। फाइनली क्या होता है कि क्लैरिबिट 250 mg इस्तेमाल करेंगे, बच्चा एकदम हंसता खेलता हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। साथियों ये 5 ml का सस्पेंशन है, 250 mg इसके अंदर जो है एंटीबायोटिक मिली हुई है, और इसकी एमआरपी 227 रुपये 26 पैसा है। कहने का मतलब है 227 रुपीज़ 26 पैसा इसकी एमआरपी है। और ये एबॉट फार्मा का प्रोडक्ट है। साथियों एबॉट एक जानी मानी कंपनी है, बहुत अच्छे प्रोडक्ट बनाती है, इसका रिस्पांस बहुत अच्छा है। क्लैरिबिट इसी का कंपोजिशन है, प्रोडक्ट है। साथियों क्लैरिबिट एक ब्रांड नेम है, जो इसका कंपोजिशन है वो क्लैरिथ्रोमाइसिन है 250 mg। अब साथियों कंपनी अपने ब्रांड के नाम से बेचती है, लेकिन कंपोजिशन लगभग सभी में सेम रहता है। तो इसकी जो एंटीबायोटिक है, कंपोजिशन है, केमिकल नेम है क्लैरिथ्रोमाइसिन 250 mg है, एबॉट फार्मास्यूटिकल कंपनी का है। साथियों यूजेस बेनिफिट की बात करेंगे तो जैसा डिस्क्रिप्शन में बताया, ट्रीटमेंट ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन। अब बैक्टीरियल इन्फेक्शन शरीर में किसी तरह का हो गया, जैसे रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया, ईयर इन्फेक्शन हो गया, नोज हो गया, थ्रोट हो गया, स्किन हो गया, या फिर सर्दी जुकाम बुखार है, खांसी बहुत आती है, तो ऐसे केस में जो है तुरंत ये ठीक कर देता है। साथियों इसको पिलाने से बच्चों में कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट हो जाते हैं, जैसे कि एब्डोमिनल पेन। कहने का मतलब है बच्चा कुछ बताएगा पेट में दर्द है, लेकिन तुरंत उसके बाद जो है भूल जाएगा। तो उस तरह से एक साइड इफेक्ट है। कभी कभार बच्चों को लूज मोशन और डायरिया जैसी चांसेस हो जाते हैं, नोजिया वोमिटिंग के चांस होते हैं, हेडेक होने लगता है, और एबनॉर्मल टेस्ट हो जाता है टंग का, और टेस्ट चेंज हो जाता है कुछ भी खाता है। तो ये क्षणिक साइड इफेक्ट है साथियों, इसमें किसी तरह की घबराने वाली बात नहीं है। साथियों अब ये वर्क कैसे करता है? वर्क ये ऐसे करता है कि इट वर्क्स बाय प्रिवेंटिंग सिंथेसिस ऑफ इसेंशियल प्रोटीन। बैक्टीरिया के अंदर जो इसेंशियल प्रोटीन होती है जिससे वो ग्रोथ करता है, तो जो उसकी सेल वॉल होती है उसको जो है क्या करती है, ये एंटीबायोटिक ब्रेक कर देती है, और उससे बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाता है, और बैक्टीरिया मर जाता है, उससे बैक्टीरियल ग्रोथ नहीं होती है, और उससे इन्फेक्शन एकदम से ठीक हो जाता है साथियों। तो इस तरह से ये वर्क करता है। साथियों सेफ्टी इंफॉर्मेशन की बात करेंगे तो बच्चों की पहुंच से दूर रखें, क्योंकि बच्चे एक साथ कहीं गलती से पी ना ले, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में तो नुकसान कर सकता है। और ये सभी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा, क्लैरिबिट 250 mg ओरल सस्पेंशन। साथियों वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथियों नमस्कार।